दोस्तों, ऑल इन वन हार्डवेयर में आपका स्वागत है। ये LG का एक मॉनिटर मेरे पास आया है जिसका मॉडल नंबर है W1941S। ये LG Feltron है। इसमें पावर डिस्प्ले की दिक्कत है। चलिए ओपन करते हैं। ये ओपन हो गया है। अब इसमें सबसे पहले पावर सप्लाई चेक करेंगे अपन, जहाँ की यहाँ पर इसके DC आउटपुट वोल्टेज है। यहाँ पर 5 वोल्ट से बेसिकली ऑपरेट है। और ये मीटर सबसे पहले 20 पे सेट करेंगे और ये 20 वोल्ट पे सेट करने के बाद ये ग्राउंड और ये 5 वोल्ट, ये देखिए 5.21 आ रहा है इसमें वोल्टेज। मतलब ये बिल्कुल परफेक्ट है पावर सप्लाई में कोई दिक्कत नहीं है और इस बोर्ड में भी कोई दिक्कत नहीं। अब दूसरा जो रहेगा, सबसे सेकंड जो सप्लाई चेक करने का, ये इसका इसके स्विच पे बेसिकली 5 वोल्ट आना चाहिए जो ऑन के लिए होते हैं। ये देखिए इस पे भी आ रहे हैं 5 वोल्ट। ये देखिए ये ऑन स्विच पे भी 5 वोल्ट आ रहे हैं। इसका मतलब कि ये सर्किट पूरा परफेक्ट है। अब एक ट्विज़र चाहिए कि अपन को, जिससे कि स्विच को शॉर्टिंग किया जा सके। ये देखिए दोस्तों, मतलब कि इसमें इस स्विच की दिक्कत है। इस LCD मॉनिटर में इस स्विच की दिक्कत है। इसमें कौन से स्विच की, ये देखिए ये इसमें डिस्प्ले आ चुका है LG का। ये वर्किंग नहीं कर पा रहा है, देखिए बिल्कुल भी वर्किंग नहीं है। बेसिकली के मॉइस्चर लगने के कारण से इसमें ये दिक्कत आती है। ये आप देख सकते हैं, इसको ऑन करने के लिए कोई भी फंक्शन वर्क नहीं कर रहा है। इसको सिंपली शॉर्ट करना रहेगा। ये शॉर्टिंग करने के बाद ऑन हो जाएगा। थैंक यू वॉचिंग वीडियो।